लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। देश के कई हिस्सों में फिर से भारी बारिश की चेतावनी। जाने इस हफ्ते कहां और कैसा रहेगा मौसम का हाल। प्रतीकात्मक तस्वीर नई दिल्ली। यह सप्ताह मौसम के हिसाब से काफी उठापटक वाला रहेगा। मौसम विभाग की चेतावनी के मुताबिक देश के विभिन्न इलाकों में भारी बारिश और आंधी तूफान का अनुमान है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में देश के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग द्वारा जारी इस चेतावनी के अनुसार अलग अलग इलाकों तेज बारिश भी आ सकती है। इनमें बिहार, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और केरल आदि के कुछ इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। बता दें कि इस महीने की शुरुआत से ही देश के कई हिस्सों में आंधी पानी के साथ साथ बारिश का सितम जारी है और इसमें लोगों की मौतें भी हो रही हैं। एक ओर जहां पूर्वोत्तर के राज्य बारिश जनित बाढ़ से तबाह हैं, वहीं यूपी में आंधी पानी और बारिश से मरने वालों की संख्या भी बढ़ती ही जाती है। मौसम विभाग की माने तो देश के अलग अलग इलाकों में आने वाले दिनों में भी मौसम का मिजाज ऐसा ही बना रहेगा। उत्तर प्रदेश में आज आंधी तूफान की चेतावनी। जाने देश के अन्य इलाकों में कैसा रहेगा मौसम, चलिए जानते हैं इस सप्ताह कहां और कैसा रहेगा मौसम का हाल। 21 जून का मौसम। कोंकण और गोवा में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं असम और मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल और कर्नाटक के तटीय इलाके में बारिश की आशंका जताई गई है। 22 जून का मौसम। कोंकण और गोवा में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं असम और मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल और कर्नाटक के तटीय इलाके में बारिश की आशंका जताई गई है। थंडरस्टॉर्म वार्निंग आज फिर संभल कर देश के इस हिस्से में फिर आंधी तूफान की चेतावनी। 23 जून का मौसम विभाग ने असम, मेघालय, कोंकण और गोवा में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। साथ ही हिमालयी क्षेत्र, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अंडमान निकोबार, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, कर्नाटक के तटीय क्षेत्र और केरल में भी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। 24 जून का मौसम। कोंकण और गोवा में भारी बारिश की चेतावनी है। वहीं बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, कर्नाटक के तटीय क्षेत्र और अंडमान निकोबार में भी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। देश के कई हिस्से में फिर आंधी तूफान और भारी बारिश की चेतावनी। जाने इस हफ्ते कैसा रहेगा मौसम का हाल। 25 जून का मौसम। मौसम विभाग ने कोंकण और गोवा में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। वहीं बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, कर्नाटक के तटीय क्षेत्र और केरल में भी बारिश की संभावना है।